सब्सक्राइब कीजिए केएस ट्यूटोरियल चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए। तो दोस्तों आज हम अनबॉक्सिंग करेंगे एक काफ़ी लो बजट में एक मिडी कीबोर्ड का। हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका केज ट्यूटोरियल्स वीडियो चैनल में। और दोस्तों आज हम अनबॉक्सिंग करेंगे एक बहुत ही लो बजट में एक मिडी कीबोर्ड का। तो इसे मैंने bajao.com से परचेस किया है, ठीक है, जो एक काफ़ी पॉपुलर वेबसाइट है। अगर आप म्यूज़िकल गियर या म्यूज़िकल इंस्ट्रूमेंट अगर आप लेते हैं तो मैं इसके ऊपर एक डेडिकेटेड वीडियो बना दूंगा कि bajao.com से आप कैसे परचेस करेंगे और कैसे इसमें डिस्काउंट पा सकते हैं। अभी मैंने एक मिडी कीबोर्ड परचेस किया है, तो आज हम उसकी अनबॉक्सिंग करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैं क्या करता हूँ कि मैं जो इसके ऊपर में जो बॉक्स है इसे मैं ओपन कर लेता हूँ, ठीक है। और इसके अंदर भी एक बॉक्स है, तो इसी में हमारा मेन यूनिट है। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि इस पे लिखा हुआ है डब्बे पे एपेक्स 25, यानी ये 25 की का मिडी कीबोर्ड है, ठीक है। और इसके साथ एक USB केबल आता है जो इसके साथ में, और ये मेड इन चाइना है, ठीक है। और यहाँ की साइड की ओर ये यहाँ लिखा हुआ है कि इसकी प्राइस क्या है और ये कहाँ से आया है। तो आप यहाँ देख सकते हैं कि ये वॉल्ट एपेक्स 25 मिडी कीबोर्ड है। वॉल्ट जो है बजाओ का अपना प्रोडक्ट है, वो मतलब बाहर से बना के और इंपोर्ट करवाती है और हमें सस्ते में प्रोवाइड करवाती है। देख सकते हैं आप यहाँ bajao.com म्यूज़िक PVT लिमिटेड है। और ये कहाँ से बन के आया, कब इसकी मैन्युफैक्चरिंग वगैरह वगैरह यहाँ पे लिखी हुई है। अगर यार और यहाँ पे आपको हेल्प नंबर मिल जाता है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं दोनों साइड, बस बॉक्स में ऐसा कुछ देखने लायक है नहीं, ठीक है। तो अब चलिए हम इसे जल्दी से खोल लेते हैं। तो इसी बॉक्स में हमारा मेन यूनिट है, तो यहाँ से हम इसे खोल लेते हैं। और ये रहा हमारा कीबोर्ड। तो हम इस फॉर्म को हटा लेते हैं और ये डिब्बे को साइड कर देते हैं, ठीक है। तो ये हमारा मेन यूनिट है। तो यहाँ पे हमें एक USB केबल मिल जाता है जिससे हम अपने PC या DAW में कनेक्ट कर सकते हैं। और हमारे पास एक यूज़र मैनुअल डिस्क है। इस डिस्क के अंदर वो सारे इसके सॉफ्टवेयर्स वगैरह और यूज़र मैनुअल यहाँ पे है। तो चलिए हम बॉक्स को साइड कर लेते हैं, ठीक है। और ये हमारा मेन यूनिट है, तो चलिए अब हम इसे भी निकाल लेते हैं। तो इसमें टोटल 25 कीज़ हैं, आप देख सकते हैं, ठीक है, जिसकी हेल्प से हम आसानी से म्यूज़िक क्रिएट कर सकते हैं। और इसके बगल में यहाँ पे पिच बैंड है और मॉड्यूलेशन व्हील है, जिनको हम कीबोर्ड प्ले करने के टाइम इसकी पिच को हम बैंड कर सकते हैं और मॉड्यूलेशन व्हील को हम मॉड्यूलेट कर सकते हैं। और इसके अलावा यहाँ पे है 8 ड्रम पैड्स है, जिनकी मदद से हम ड्रम्स को असाइन करके बीट्स क्रिएट कर सकते हैं। इसके बगल में है हमारे पास 8 असाइनेबल नॉब्स। इस नॉब्स को हम किसी भी पैरामीटर वैल्यू को जिसको हम चेंज कर सकते हैं उसके साथ हम इसे असाइन कर सकते हैं और हम वैल्यू को चेंज कर सकते हैं कि इसकी क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। और यहाँ पे आपको प्ले, पॉज, स्टॉप और पैटर्न चेंज का बटन मिल जाएगा आपको, ठीक है, जिनकी मदद से हम पैटर्न वगैरह को चेंज कर सकते हैं। और इसके अलावा यहाँ पे मेमोरी जोन है। मेमोरी जोन की हेल्प से हम क्या कर सकते हैं कि कुछ मेमोरी को स्टोर कर सकते हैं। इसके बगल में डिस्प्ले है। डिस्प्ले की मदद से हम देख सकते हैं कि हम किस ऑक्टेव में और किस प्रोग्राम में भी हम काम कर रहे हैं। और इसके अलावा यहाँ पे कई सारे बटन्स हैं जिनकी अलग अलग यूजेस हैं। और इसके अगर हम ऊपर की ओर आए तो यहाँ तो सबसे पहले यहाँ पे है DC 9 वोल्ट। अगर आप मिडी इन और आउट से करते हैं तो
ये आपके काफ़ी हेल्प में आएगा। और यहाँ पे पावर ऑन बटन भी है और USB है, और यहाँ पैडल A और B और मिडी इन और मिडी आउट कर सकते हैं आप, अगर USB से ना कनेक्ट करना चाहें तो उसके लिए आपको DC 5 वोल्ट देना पड़ेगा। और अगर हम साइड में देखें तो यहाँ पे वॉल्ट का लोगो दिया हुआ है और सीरियल नंबर्स वगैरह है, और साइड में 4 पैड दिए हुए हैं जिससे ग्रिप बना हुआ रहेगा, और ये हमें हमारे टेबल या डेस्क में रखने से ही हमारे स्लिप नहीं करेगा। इसकी खास बात यह है कि आप इस पे 9 वोल्ट पावर सप्लाई दे के और अलग से आप इसमें मिडी इन और आउट करवा सकते हैं। और ऊपर की ओर देखें तो काफ़ी स्टाइलिश हमें कीज़ दिए हुए हैं, काफ़ी स्टैंडर्ड कीज़ है। और साइड में देखें तो काफ़ी अच्छा ग्रिप हमें मिल जाता है, कीज़ भी काफ़ी बड़ी बड़ी है। पॉज प्ले बटन से हम अपने डो में ईजिली से काम कर सकते हैं। मेमोरी जोन से हम मेमोरीज़ को स्टोर कर सकते हैं। डिस्प्ले में हम देख सकते हैं कि अभी हम किस प्रोग्राम में काम कर रहे हैं। और असाइनेबल नोब्स से हम किसी भी वैल्यू को असाइन कर सकते हैं, और पैड से हम बीट बनाने में काफ़ी ज़्यादा इजी होगा। इसके अलावा यहाँ पे म्यूट्स, इंटर, मेमोरी, ऑक्टेव प्लस, ठीक है, प्रोग्राम, शिफ्ट, ये सब काफ़ी बटन्स मिल जाते हैं। तो मैं इन सब के बारे में अलग से वीडियो बना दूंगा एक, कि इसे कैसे यूज़ करना है, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, अब हम इसकी क्वालिटी को थोड़ा जांच लेते हैं और ये हमारी क्या क्या काम आ सकता है, ठीक है। तो सबसे पहले हम कवर करेंगे ड्रम पैड से। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं हमारे पास 8 ड्रम पैड्स दिए हुए हैं जो कि वेलोसिटी सपोर्टेड है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि हमारे पास 8 ड्रम पैड्स है जो वेलोसिटी सपोर्टेड है, और हम इनकी मदद से बीट्स क्रिएट कर सकते हैं। तो एग्जांपल के लिए जैसे मैं आपको कुछ प्ले करके दिखा, अभी तो मैं कुछ बना के तो आपको नहीं दिखा सकता, लेकिन बेसिकली मैं आपको बीट्स प्ले करके दिखा सकता हूँ। तो जैसे तो ये कुछ इस तरीके से काम करता है। हालांकि मैं आपको एक हाथ से मतलब रिकॉर्ड कर रहा हूँ, दूसरे हाथ से बता रहा हूँ, तो मैं आपको उतना ज़्यादा डिटेल से तो नहीं बता सकता, ठीक है। उसके बाद अब हम आते हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि पॉज प्ले का बटन है। तो अगर हम इसे मतलब प्ले करेंगे तो हमारा मेट्रोनोमी के साथ रिकॉर्डिंग चालू होता है। यहाँ पे रिकॉर्डिंग भी आप ऑन ऑफ कर सकते हैं, और यहाँ पे आप पैटर्न को चेंज कर सकते हैं, ठीक है, और इससे आगे पीछे आप जा सकते हैं। और इसके अलावा यहाँ पे ऊपर में हम जाएं तो कुछ मेमोरी जोन्स दिए हुए हैं जिनके बारे में हम बाद में डिटेल से बात करेंगे, ठीक है। तो अगर यहाँ पर ऊपर में आप जाए तो यहाँ पे मेमोरी जोन दिया हुआ है जिनके ऊपर हम बाद में डिटेल से बात करेंगे। इसके बाद यहाँ पे एक डिस्प्ले दिया हुआ है। उसके बाद यहाँ पे असाइनेबल नोब्स है। असाइनेबल नोब्स को मैंने आपको बताया कि हर वो पैरामीटर के साथ असाइन कर सकते हैं, ठीक है। तो बेसिकली आपको कुछ नहीं करना है, बस नॉब को घुमाना है और उस पैरामीटर को यहाँ जाके FL स्टूडियो में सेलेक्ट करना है। इसके अलावा यहाँ पे कुछ बटन्स दिए हुए हैं, जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं ऑक्टेव प्लस है। मैं आपको जूम करके दिखाता हूँ, ये ऑक्टेव प्लस है। तो बेसिकली इसके में यहाँ पे हमारा तो 25 कीज़ ही है, लेकिन इसकी मदद से हम क्या है कि ऑक्टेव को प्लस और माइनस कर सकते हैं, यानी ऑक्टेव को ज़्यादा कर सकते हैं और कम कर सकते हैं, ठीक है। तो उसके बाद अब हम आते हैं हमारे कीज़ के ऊपर। तो आप देख सकते हैं कि हमारा कीज़ जो है, तो हम, ठीक है। और अगर आप चाहे तो यहाँ से ऑक्टेव को प्लस कर सकते हैं। अभी तो मैं आप लोग को मतलब मैं रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ, तो इस टाइम में मैं आपको कोई मेलोडी बना के दिखा नहीं सकता, इसलिए सिंपली मैंने कीज़ को मैं प्ले करके आप लोग को दिखा रहा हूँ। और हम चाहे तो ऑक्टेव को माइनस कर सकते हैं। तो यहाँ सिर्फ सिंपली हमें ऑक्टेव चूज़ करना है और इसे माइनस करना है। तो अब आप देख सकते हैं ऑक्टेव को हमने माइनस कर लिया।
तो दोस्तों यही था एक मिडी कीबोर्ड जिसकी मैंने अनबॉक्सिंग की है। ये आपको bajaj.com में मिल जाएगा 5,000 रुपये में। ये काफ़ी अच्छा है बिगनर्स के लिए, और इसमें काफ़ी ऐसे फंक्शंस दी हुई हैं जो आपको एडवांस लेवल के मिडी कंट्रोलर्स में मिलेंगे। तो ये लो प्राइस में काफ़ी अच्छा है, ये मेरा ओपिनियन है। आप चाहे तो खुद से सिलेक्ट कर सकते हैं, लेकिन इसकी सबसे ख़ास बात मुझे ये लगी कि इसकी कीज़ काफ़ी अच्छी है जो वेलोसिटी सपोर्टेड है, और ड्रम पैड्स भी वेलोसिटी सपोर्टेड है। तो ये काफ़ी अच्छी बात है, यानी इतने प्राइस में आपको वेलोसिटी सपोर्टेड कीबोर्ड मिलना या मिडी कीबोर्ड मिलना नामुमकिन है। ठीक है, और इसमें कई सारे ऐसे फंक्शंस हैं जिनके बारे में हम बाद में कभी डिटेल से देखेंगे। और इस पे यहाँ पे आप पिच बैंड भी देख सकते हैं और मॉड्यूलेशन भी। तो सबसे पहले मैं बताऊं तो ये जो मिडी कीबोर्ड है जो अभी आप देख रहे हैं मेरे हाथ में है, ये काफ़ी लो बजट में काफ़ी अच्छा मिडी कीबोर्ड है। इसमें आपको 25 वेलोसिटी सपोर्टेड की मिल जाती है, साथ में आपको यहाँ पे पिच मॉड्यूलेशन बैंड और ये प्ले पाउज और ये स्किप और प्रीवियस और बैक, सब में यहाँ आपको मेमोरी जोन मिल जाता है। इसके अलावा यहाँ पे आप देख सकते हैं कि डिस्प्ले भी दिया हुआ है। इसके अलावा यहाँ पे कई सारे फंक्शंस असाइन करने के लिए दिए हुए हैं। इसके अलावा ये आपको नोब्स मिल जाते हैं, असाइनेबल नोब्स, जिनको आप किसी भी पैरामीटर वैल्यू में आप असाइन करके उसकी वैल्यू को आप चेंज कर सकते हैं। यानी अगर आप किसी भी एलिमेंट का यानी किसी भी जिसके हम वैल्यू को चेंज करते हैं, चाहे वो वॉल्यूम हो या किसी भी तरह का नोब हो, तो उसे हम असाइन करें यहाँ से ईजिली से हम उसे यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पे 8 वेलोसिटी सपोर्टेड ड्रम पैड्स भी दी हुई हैं। इसके अलावा हम पीछे की साइड की ओर देखें तो यहाँ पे हमें मिडी कनेक्टिविटी मिल जाती है DC 9 वोल्ट के साथ, या तो आप इसमें क्या बोलते हैं डायरेक्ट USB से भी आप यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा इसमें ऑन ऑफ बटन भी साथ में मिल जाता है, और यहाँ पे पैडल्स भी आप इसमें इन करवा सकते हैं। तो मेरे ख्याल से ये लो बजट में काफ़ी अच्छा कीबोर्ड है, इसे आप अपने स्टूडियो में शामिल कर सकते हैं। ये आपको 5,000 रुपये के अराउंड आ जाएगा। कुछ एक्स्ट्रा आपको पे करना पड़ेगा डिलीवरी चार्ज के, उसके बाद ये आप आराम से परचेस कर सकते हैं और इसे यूज़ कर सकते हैं। मैंने इसे काफ़ी दिन यूज़ किया, उसके बाद मैं इसकी रिव्यू कर रहा हूँ ताकि मैं आप लोगों को बता सकूँ कि मतलब कह सकता हूँ कि मैं खुद से यूज़ कर रहा हूँ। उसके बाद मैं आप लोगों के सामने इसकी एक बेस्ट रिव्यू मैं आपके सामने रख रहा हूँ। तो चलिए मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड थैंक यू फॉर वॉचिंग।